अस्सलाम वालेकुम जी। तो दोस्तों कैसे हो? ठीक हो? उम्मीद है आप ठीक ठाक होंगे जी। तो मैं आज अपना फ़िश बेट जो है वो आज आज़माने वाला हूँ। हमें आते ही पहली चाल 10 मिनट के अंदर अंदर हो गई थी। तो मैंने इसमें कौन सा फ़िश बेट यूज़ किया है वो मैंने अपनी वीडियो अपलोड की थी तकरीबन कुछ अर्सा पहले। वो मैंने फ़िश बेट जो है इस पे यूज़ किया है। वो मैं उसका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आपने अगर वो इस्तेमाल करना है तो आप देख लें कि मैं सिर्फ़ 1 घंटे की जो है इस यहाँ पे फ़िशिंग करने के लिए आया था। 1 घंटे में मुझे 3 चालें हुई, 2 हिट हो गई और 1 मिस हो गई थी। ठीक है जी। तो मैं अब आपको इसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दूंगा। आप वहाँ से जाके चेक कर लीजिएगा और बनाइएगा। देखें, लाइव चालें देखें इंशाल्लाह।